योगी आदित्यनाथ ने बताया कि कफ सिरप घोटाले की गहराई से जांच हो रही है। अब तक 77 लोग पकड़े जा चुके हैं। किसी भी दोषी को बख्शा नहीं जाएगा। और इसके बाद योगी आदित्यनाथ ने यह कहकर चौंका दिया कि पकड़े गए आरोपियों के बैकग्राउंड में जाने पर उनका कोई ना कोई नाता, कोई ना कोई लिंक समाजवादी पार्टी से जुड़ रहा है। योगी आदित्यनाथ ने विधानसभा में आरोपियों की तस्वीरें दिखाई, घोटाले में शामिल किरदारों के नाम बताए, केस में शामिल समाजवादी पार्टी के नेताओं का खुलासा किया।